बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के फजल करम और रहम के साथ मैं हूँ कुक विद अलीज़ा। लव योर फैमिली। कैसे है यूट्यूब फैमिली। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक होममेड रेमेडी। जैसा कि आप सबको पता है कि मौसम चेंज हो रहा है, सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं, तो ये खुशक सर्दी पड़ रही है जिससे गला ख़राब और नज़ला ज़ुकाम मेरा बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो ये एक बहुत बेनिफिट सा कहवा है और इस कहवे का ये फ़ायदा है कि आपका गला जो अंदर से बिल्कुल ही पक जाता है वो नहीं होगा और बहुत जल्द आपको इससे जो है वो फ़ायदा होगा। तो आई होप कि मेरी वीडियो आपको पसंद आएगी। जिसको मेरी वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट्स करें और इस कहवे को ज़रूर ट्राई करें। शुक्रिया। हमने 1 गिलास पानी का लिया है, कुछ ये ताज़ा पुदीने के पत्ते लिए हैं और ये खुशक पत्ते भी थे हमारे पास, वो भी हमने डाल दिए हैं। 3 से 4 अदद हमने ये दालचीनी ली है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 से 4 टुकड़े जो हैं वो अदरक के लेंगे हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पानी में डाल दिया है, तो अब हम पानी को इतना बॉयल करेंगे कि ये 1 कप रह जाए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कहवा रेडी हो चुका है। अब उतारने से पहले हम सिर्फ इतनी सी इसमें पत्ती डालेंगे और जस्ट 2 से 3 बॉयल देंगे और इसको फिर सर्व करेंगे। हमारा कहवा रेडी हो चुका है। देखें इसकी कितनी प्यारी शक्ल जो है वो आ चुकी है। तो ज़रूर इस कहवे को ट्राई कीजिएगा और मौसम की शिद्दत से जो गला ख़राब और खांसी नज़ला ज़ुकाम हो रहा है उस सब से बचिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह कहवा हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको सर्व कर रहे हैं। तो जिसको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स दें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।